नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल महादेव होम्योपैथिक फार्मेसी में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार व बदन दर्द के लिए होम्योपैथिक की कुछ दवाइयों के नाम बताने जा रहा हूं, जो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद दवाइयां हैं। आप उनको अपने घर पर ही यूज़ कीजिए, इमरजेंसी के लिए अपने घर पर रखिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ठंड शुरू होने जा रही है और ठंड शुरू होते ही हमारे घरों में कफ़, कोल्ड, फीवर ऐसे केसेस हर रोज़ देखने को मिलते हैं। बच्चे हों या फिर बुज़ुर्ग हों या फिर बड़े हों, सभी में ये समस्या कॉमन है। अगर ये सभी परेशानियां लंबे समय तक हमारे शरीर में रहे तो ये बहुत ज़्यादा क्रोनिक कंडीशन क्रिएट कर सकती हैं या फिर हमें परेशान कर सकती हैं। तो दोस्तों इन बातों को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपको होम्योपैथी की कुछ ऐसी मेडिसिन्स के नाम बताने जा रहा हूं, जो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दोस्तों आप इनको अपने घर पर रखिए इमरजेंसी के लिए। दोस्तों सबसे पहले मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम 30। ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आप इसको गले में ख़ारिश हो, कफ़ हो या फिर सूखी खांसी हो या फिर शरीर में किसी तरह की एलर्जी हो, आर्सेनिक एल्ब 30 CH पोटेंसी में आप WSI का या फिर SBL का परचेज कीजिए। इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। इसकी दो ड्रॉप्स सुबह और शाम अपने टंग के ऊपर डायरेक्टली ढक्कन खोलकर सीधा टंग के ऊपर 2 ड्रॉप सुबह, 2 ड्रॉप शाम को, इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे दोस्तों। और दोस्तों दूसरे नंबर पर मेडिसिन आती है पल्साटिला 30 CH। पल्साटिला 30 CH बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। पल्साटिला 30 CH जुखाम में बहुत अच्छा काम करती है। अगर किसी को ज़्यादा जुखाम हो और क्रोनिक हो, इसकी 2 ड्रॉप्स दिन में 3 टाइम आप डायरेक्टली ऑन टंग पे ले सकते हो। इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे। तीसरी मेडिसिन दोस्तों एंटियम टार्टिकम 30 CH। ये मेडिसिन अगर कफ़ बना हुआ है, बहुत ज़्यादा बलगम बनी हुई है, 2 ड्रॉप सुबह, 2 ड्रॉप शाम को डायरेक्टली ऑन टंग आप लीजिए। इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे। और दोस्तों चौथी मेडिसिन है बेलाडोना 30 CH। अगर बुखार आ रहा हो, बदन दर्द हो, कफ़ बना हुआ हो, इसकी 2 बूंद सुबह और शाम लीजिए। इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे। ये भी आप SBL या WSI की परचेज कीजिए। और दोस्तों पांचवी मेडिसिन है इन्फ्लूजिनम 30 CH। इन्फ्लूजिनम 30 CH बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। बच्चों में अगर जुखाम बार बार हो रहा हो तो आप बच्चों के लिए 1 चम्मच पानी लेके 1 ड्रॉप सुबह, 1 ड्रॉप शाम को आप इसको दीजिए। इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे। दोस्तों बुखार के लिए भी मैं आपको एक मेडिसिन का नाम बताने जा रहा हूँ, इपिटोरियम पर्फ 200। ये भी आप SBL कंपनी या WSI का लीजिए। इपिटोरियम पर्फ बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है बुखार के लिए। अगर बुखार ज़्यादा बना हुआ है, इसकी 5-5 ड्रॉप्स सुबह और शाम लीजिए। और साथ में अगर कफ़ बना हुआ है तो आर्सेनिक और बेलाडोना लीजिए, आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे दोस्तों ये सभी मेडिसिन्स आप 30 ml की पैकिंग में लेकर आइएगा। SBL कंपनी या फिर WSI की लेकर आइएगा। आर्सेनिक एल्बम 30, पल्साटिला 30, बेलाडोना 30, एंटीमोनियम टार्टिकम 30, इन्फ्लूजिनम 30, इपिटोरियम पर्फ 200। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।